الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. محترم بھائیو اور معزز خواتین، مشہور قاعدہ، بڑے پانچ بڑے قاعدوں میں سے ایک قاعدہ، ایک فقہی قاعدہ، الضرر و یزال، نقصان کو دور کیا جائے گا، نقصان پہنچانے والی چیزوں کو زائل کیا جائے گا، دور کیا جائے گا، ختم کیا جائے گا، اس قاعدے کے تحت جو چھوٹے چھوٹے قاعدے اور دوسرے آتے ہیں ان کی باتیں آپ کے سامنے پچھلے دروس میں رکھی گئیں. آج اسی سلسلے کا یہ آخری قاعدہ ہے، اور یہ بھی بہت اہم ہے، اس قاعدے کو سمجھنا بھی بہت ضروری ہے. اور اس قاعدے کو آپ سمجھ گئے تو سمجھیے کہ اسلام کی جو خوبیاں ہیں، اسلامی شریعت کی خوبیاں، یہ آپ کے سامنے بڑی اجاگر ہو جائیں گی اور بہت ہی کلیئر ہو جائیں گی کہ ہم جس دین کے ماننے والے ہیں اس دین میں کتنی خوبیاں ہیں، اور واقعی یہ اللہ کا دین ہے، اور اللہ کے سارے بندوں کو اسی دین کے مطابق زندگی بسر کرنی چاہیے. تو قاعدہ آج کا یہ ہے کہ یتحملو الضرر الخاص لدفع الضرر العام، یتحملو الضرر الخاص لدفع الضرر العام، کی کسی خاص نقصان کو، کسی خاص شخص کو پہنچنے والے نقصان کو برداشت کر لیا جائے گا عام نقصان کو ختم کرنے کے لیے، یا جنرل پبلک کو نقصان سے بچانے کے لیے کسی خاص شخص کا نقصان برداشت کر لیا جائے گا. یہ ہے آج کا جو ہے قاعدہ، یہ ہے ضابطہ ایک جو ہے، اور اس ضابطے کا جو ہے بھی تعلق ہماری پوری زندگی سے ہے، ہماری پوری زندگی سے اس کا. اور یہ کبھی بھی، یہ بھی ایک لاجک ہے، جو ہم کہتے ہیں کہ اکثر یہ جو قواعد ہے نا، یہ ایک لاجک بھی ہے، اور ہمارا دین عقل کے خلاف نہیں ہے، ہمارا پورا دین کیا ہے، عقل کے موافق ہے. اور اسی سے آپ کو یہ بات بھی سمجھ میں آگی، اسی لیے ہم نے کہا کہ ہمارے دین کی جو خوبیاں ہیں وہ خوبیاں بھی آپ کے سامنے اجاگر ہوں گی اس سے، کہ کیسا ہمارا دین یہ انسانی فطرت کے عین موافق ہے، اور ہمارا یہ دین عقل، منطق، لاجک جو ہے، اس لاجک سے جو ہے جڑا ہوا ہے. کوئی اس کی چیز ایسی نہیں ہے جو عقل میں آنے والی نہیں ہو یا جو سمجھ میں آنے والی نہ ہو. تو آج کا قاعدہ بھی بالکل یہی قاعدہ ہے، یتحمل الضرر الخاص لدفع الضرر العام، کی خاص نقصان کو برداشت کر لیا جائے گا عام نقصان کو دور کرنے کے لیے، یا عام نقصان سے بچنے کے لیے. دوسرے الفاظ میں، جنرل پبلک کو نقصان سے بچانے کے لیے، پارٹیکولر کسی ایک شخص کا نقصان
जो है बर्दाश्त किया जा सकता है, ये आज का जो है कायदा है। अब इस कायदे को समझने के लिए इसकी दलील क्या है, कहाँ से ये कायदा बनाया गया? ये कायदा बनाया गया है शरीयत के जो मकासिद हैं, मकासिद शरिया जिसे कहते हैं, शरीयत के मकासिद, उन्हीं मकासिद को सामने रख करके और इस्लाम में जो सजाएं रखी गई हैं उन सजाओं को सामने रख करके ये कायदा बनाया गया है। तो पूरे जो है उसको मैं आपको समझाऊंगा। ये पहले तो ये मकासिद शरीयत क्या है, शरीयत के मकासिद क्या है, ये शरीयत क्यों नाजिल की गई है, ये अहकाम क्यों नाजिल किए गए हैं, ये कवायद क्यों बनाए गए हैं, ये जो है शरीयत के उसूल क्यों बनाए गए हैं, अल्लाह तबारक व ताला ने हमारे लिए गाइडलाइन क्यों नाजिल फरमाई है, क्यों कुरान को नाजिल किया गया और क्यों रसूलों को भेजा गया, और दुनिया के निजाम के लिए अल्लाह तबारक व ताला ने जो शरीयत नाजिल फरमाई, हर दौर में हर नबी के ऊपर शरीयत नाजिल की गई, आखिरी नबी के ऊपर भी, हमारे नबी के ऊपर भी शरीयत नाजिल की गई है। तो ये शरीयत इसका जो है मकसद क्या है? तो ये पांच बड़े बड़े मकासिद होते हैं, शरीयत के पांच बड़े बड़े मकासिद हैं, यानी कह लीजिए कि इंसान से जुड़ी हुई पांच चीजों की हिफाजत, ये शरीयत का बुनियादी मकसद होता है। ये पांच चीजें क्या है? नंबर एक, दीन की हिफाजत, ये बहुत अहम चीज है कि दीन की हिफाजत की जाए। जो दीन है, जिस दीन के लोग मानने वाले हैं, और जो शरीयत है, जो अल्लाह ताला की तरफ से नाजिल की गई शरीयत है, उसकी हिफाजत की जाए। अल्लाह तबारक व ताला ने खुद उसकी हिफाजत का जिम्मा लिया है, तो ये हिफाजत इंसानों के जरिए से ही कराई जाती है। अल्लाह तबारक व ताला की तरफ से ऐसे लोग पैदा किए जाते हैं जो इसकी हिफाजत करते हैं, और अल्लाह ताला की तरफ से ऐसे अहकाम नाजिल किए जाते हैं जिन अहकाम पर अमल करके इसकी हिफाजत की जाती है। तो दीन की हिफाजत, एक तो पूरे दीन की हिफाजत, पूरी शरीयत की हिफाजत, और एक क्या है, किसी खास शख्स के दीन की हिफाजत। इसी तरह से कोई भी शख्स जो है, या कहिए पूरी उम्मत जो दीन इस्लाम को मान रही है, तो लोगों को दीन, लोगों के दीन की हिफाजत के लिए जो है इस कायदे को जो है लोगों के दीन की हिफाजत के लिए भी इस्तेमाल होता है। तो पहला क्या है, शरीयत किस लिए नाजिल की गई? दीन की हिफाजत। शरीयत के अहकाम इसीलिए हैं। तौहीद की तालीम क्यों दी गई है? शिर्क से बचने की ताकीद क्यों आई है? ताकि लोगों का दीन महफूज रहे और लोग शिर्क से बचें, बिदात और खुराफात से बचें। तो उनके दीन की हिफाजत के लिए अल्लाह तबारक व ताला ने यह अहकाम नाजिल फरमाए। इसी तरह से जो है दीन के जो मकासिद हैं, शरीयत के जो मकासिद हैं, नंबर एक हमने जिक्र किया, दीन की हिफाजत। नंबर दो क्या है? इंसान की जान की हिफाजत। सो कहते हैं नफ्स की हिफाजत, यानी जान की हिफाजत। इंसानी खून ये बहुत ही कीमती चीज है, ये कोई आसान नहीं कि गाजर मूली की तरह से लोगों को काटा जाए, जबह किया जाए और लोगों की जान ली जाए। नहीं, इंसानी जान की बड़ी अहमियत है, और इंसानी जान की हिफाजत ये भी शरीयत के मकासिद में से एक मकसद है। जो तीसरी चीज क्या है? माल की हिफाजत। लोगों के हाथ में जो माल है, माल, उसकी हिफाजत जरूरी है। उस माल की हिफाजत के लिए अल्लाह तबारक व ताला ने शरीयत नाजिल की है। और जो आप सुनते रहते हैं, पढ़ते रहते हैं, यतीम के माल की हिफाजत, आप जो पढ़ते रहते हैं कि ये खरीदना और बेचना जायज नहीं है, सूद हराम है, जो ये चीजें जो है पढ़ते रहते हैं, जो भी इस तरह के अहकाम हैं शरीयत के, ये सब की सब किसके लिए नाजिल किए गए हैं? माल की हिफाजत के लिए नाजिल किए गए हैं। और उसके बाद जो है चौथी चीज, तीन चीजें हो गई आपको, दीन की हिफाजत, जान की हिफाजत, माल की हिफाजत,
चौथी चीज है इज्जत और आबरू की हिफाजत, इसी को नस्ल की हिफाजत भी कहते हैं। इज्जत बड़ी अहम चीज है इंसान की। इज्जत चली जाए तो कहते हैं सब कुछ चला गया। तो इज्जत की हिफाजत के लिए ये इंसान जो है बहुत कुछ करता है। अल्लाह तबारक व ताला ने भी जो शरीयत नाजिल फरमाई है उसमें इस पॉइंट को खास तरीके से जहन में रखा गया है, यानी ये पॉइंट खास तरीके से उसमें जो है उसका लिहाज रखा गया है कि इज्जत लोगों की महफूज रहे, किसी की इज्जत पर कोई डाका ना डाले। ये चार चीजों की पांचवी चीज ये है अक्ल की हिफाजत। अक्ल अल्लाह तबारक व ताला ने इंसान को दी है। इंसान के पास से अगर अक्ल चली जाए तो उसका फिजिकल वजूद तो रह जाता है लेकिन कुछ भी नहीं। ये अक्ल नहीं तो समझो जिंदगी नहीं। मजनू और दीवाना पागल हो जाए तो क्या है, उसका कुछ भी एतबार नहीं। असल इंसान का वजूद क्या है, उसके अक्ल से होता है, तभी वो मुकल्लफ भी होता है और अहकाम उससे जुड़े होते हैं। कोई पागल हो जाए, दीवाना हो जाए, तो ये अक्ल जो अल्लाह ताला ने दी है बड़ी नेमत है, उसकी हिफाजत के लिए भी अल्लाह तबारक व ताला ने अहकाम नाजिल फरमाए। तो ये शरीयत का के मकासिद है मेरे भाइयों, ये पांच अहम मकासिद है। इन्हीं मकासिद की हिफाजत के लिए शरीयत की अब कवानीन हम आपको पेश करेंगे और इन कवानीन में यही कायदा जो है कार फरमा होता है कि युतहम्मलु दररुल खास लिदफ़ई दररिल आम, कि आम नुकसान से लोगों को बचाने के लिए, जनरल पब्लिक को नुकसान से बचाने के लिए खास नुकसान को गवारा किया जा सकता है। यानी इस कायदे को समझना है तो यूं समझिए, जैसे हमने इससे पहले आपको बताया था कि अगर दो चीजों में से नुकसान दोनों दो चीजों में नुकसान है, एक में नुकसान कम है एक में नुकसान ज्यादा है, और हमारे पास कोई चॉइस नहीं है सिवाय इसके कि हम इन दोनों में से किसी एक को इख्तियार करें, यानी हम इन दोनों में से किसी एक को इख्तियार करना हमारे लिए मजबूरी हो जाए, तो हम ऐसे वक्त में जिसमें नुकसान कम है उसे इख्तियार कर लेते हैं। कल हमने आपको ये बताया, वैसे ही आज के कायदे में क्या बात है इसको समझने के लिए कि हमारे सामने अब ये सिचुएशन है, ये हालत है कि एक तरफ अगर हम ये काम करते हैं, ये चीज करते हैं तो किसी खास शख्स को उसका नुकसान होता है, और दूसरी तरफ क्या है, अगर ये चीज नहीं करते हैं तो पूरी कौम को उसका नुकसान और उसका खमियाजा भुगतना पड़ेगा। यानी नुकसान पूरी कौम को होगा, वो नुकसान सारे इंसानों को होगा, वो नुकसान पूरी सोसाइटी को होगा। तो एक तरफ सोसाइटी का नुकसान और एक तरफ किसी खास शख्स का नुकसान, जब ये दोनों शक्ल हमारे सामने आ जाए और हमें दोनों में से किसी एक को चॉइस करना ही है, इख्तियार करना ही है, चूज करना ही है, तो जो है क्या करना है फिर आपको ऐसे वक्त में, जो नुकसान किसी खास शख्स से जुड़ा हुआ है या जो नुकसान क्या है किसी खास नुकसान है उसको जो है गवारा कर लेंगे, उसको बर्दाश्त कर लेंगे, उसी को इख्तियार कर लेंगे, ताकि बड़े नुकसान से या कह लीजिए कि जनरल नुकसान से, जनरल पब्लिक को नुकसान से बचाया जा सके। ये चीजें होती हैं मेरे भाई, ये एक जो है मसला होता है। तो ये अब मैं आपके सामने जो शरीयत के मकासिद, पांच मकासिद मैंने पेश किए, उन मकासिद को यानी दीन की हिफाजत, माल की हिफाजत, जान की हिफाजत, इज्जत व आबरू की हिफाजत और अक्ल की हिफाजत, इसके लिए देखिए शरीयत ने जो सजा के कवानीन रखे हैं, ये सजा के पूरे कवानीन इसी कायदे के तहत है और लॉजिक है इसमें। यानी अक्ल में बात समझ में आने वाली है, आपको भी समझ में बात ये आएगी जो है। अब मैं आपको एक एक करके जो है पेश करता हूँ। ये देखिए दीन की हिफाजत के लिए अल्लाह तबारक व ताला ने दीन की हिफाजत के लिए क्या किया है, मुर्तद की सजा कत्ल रखी है।
दीन की हिफाजत के लिए मुर्तद की सजा क्या रखी गई है? कत्ल रखी गई। एक मुर्तद को जब कत्ल किया जाता है, उसकी सजा कत्ल है, उसे कत्ल कर दिया जाएगा, तो ये वो चूंकि आदमी वो कत्ल हो रहा है तो उसका नुकसान तो है ही, उस मुर्तद का ये नुकसान है, उसकी जान का नुकसान हो रहा है, लेकिन इस नुकसान को गवारा कर लेंगे, बर्दाश्त कर लेंगे पूरी पब्लिक को उस दीन के नुकसान से बचाने के लिए, कि ऐसे ही अगर इनको आजाद छोड़ दिया गया तो हर कोई ऐसे ही करेगा कि हाँ भाई ये दीन सही नहीं है इसलिए हम छोड़े, हालांकि लोगों के लिए एक रास्ता बन जाएगा। ये क्या होगा? आएंगे, जी हाँ, कुछ दिन रहे, 2 दिन 3 दिन, फिर उसके बाद नहीं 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 ये दीन बिल्कुल जो है ऐसा है वैसा है, हमने आकर के देख लिया इसमें और इसीलिए हम छोड़ रहे, जबकि कुछ भी नहीं होगा। सिर्फ क्या है, लोगों को दीन से मुतनफिर करने के लिए ये एक सिलसिला शुरू हो जाएगा लोगों का। तो इस्लाम ने ऐसे लोगों की सजा क्या रखी है? कत्ल रखी है। इसको कहते हैं मुर्तद की सजा कत्ल है, ये दीन की हिफाजत के लिए। अब उसके बाद जो है माल की हिफाजत का मसला, माल की हिफाजत, माल की हिफाजत के, लोगों के माल की हिफाजत के लिए इस्लाम ने हाथ काटने की सजा रखी है। चोर का हाथ काटा जाएगा, कोई जो माल चोरी कर रहा है किसी का, माल चोरी किया, चोर पकड़ा गया, चोरी साबित हो गई और इतना है माल की जो जो चोर की यानी हाथ काटने के निसाब को पहुंचता है वो, तो हाथ चोर का काटा जाएगा। आप आपके जहन में ये सवाल आएगा कि भाई ये उसका हाथ काटेंगे तो इसमें तो उसका नुकसान हो रहा है ना, और आपके यहाँ कायदा क्या चल रहा था कि नुकसान को दूर किया जाएगा, नुकसान से बचा जाएगा, नुकसान को जायल किया जाएगा, ये कायदा चल रहा था। तो यहां तो आप हाथ काटेंगे उसका तो ये तो नुकसान है उसका, उस आदमी का नुकसान है, लेकिन चोर का हाथ काटने से लोगों का माल महफूज हो जाएगा। अगर एक का हाथ काटा गया तो पूरी पब्लिक का माल महफूज हो जाएगा। तो माल की हिफाजत के लिए शरीयत ने सजा क्या रखी है? चोर का हाथ काट दिया। जहां ये सजा नाफिज होती जाकर के पूछिए कि कहीं कोई चोरी नहीं होती, किसको पड़ी कि अपना हाथ कटवाएगा। तो ये फायदा है इसका, खास जो है ये खास नुकसान है, उस चोर का हाथ काटा जाएगा, चोर का सिर्फ नुकसान है जब उसका हाथ काटा गया, लेकिन इस नुकसान को बर्दाश्त कर लेने से पूरी कौम का माल महफूज हो जाता है, और इसकी हमें जरूरत है, समाज को इसकी जरूरत है। अगर आप चाहते हैं कि अमनो शांति का समाज गहवारा बने, अमनो शांति हर जगह पाई जाए, तो इस अमनो शांति के लिए ये चीज जरूरी है। आपको मेरे ख्याल में ये बात समझ में आ गई होगी। ये माल की हिफाजत की बात हुई, ऐसे डकैती का मामला है, डाकू वगैरह जो होते हैं उनकी सजा तो इससे भी ज्यादा सख्त है। किसके लिए? लोगों की हिफाजत के लिए, लोगों के माल की हिफाजत के लिए। अब ये माल की हिफाजत, जान की हिफाजत के लिए अल्लाह तबारक व ताला ने कानून ये बनाया, कानून ये रखा है कि कत्ल करने वाले को क़िसास में कत्ल किया जाएगा। अगर जिसको कत्ल किया गया उसके घर वाले मुतालबा करें कि क़िसास हमें चाहिए, यानी जिसने कत्ल किया है उसको भी कत्ल किया जाए, तो अब ये जो कातिल है कत्ल करने वाला, उसको अगर कत्ल किया जाता है तो उसका नुकसान है ये कि उसको कत्ल किया जा रहा है। तो आप नुकसान को नुकसान से, अज़दरु ला युज़ारु बिज़ारी मिसले, इससे पहले कायदा पढ़े थे उसी कायदे का ये आज का कायदा जो है इस्तिस्ना है उससे, यानी उसी से इसको अलग किया गया है कि उसमें जरूर उस कातिल का नुकसान है, लेकिन उसके इस खास नुकसान को बर्दाश्त किया जाएगा पूरी कौम की जान की हिफाजत के लिए। एक आदमी को क़िसास में कत्ल किया जाएगा तो उसके बाद किसी को हिम्मत नहीं होगी कि किसी का कत्ल करे।
सबकी जो है जान महफूज हो जाएगी। जहां पर ये कानून नाफिज किया जाता है वहां जाकर के आप मालूम करें उन मुल्कों में कि लोगों की जान महफूज। रात के किसी भी वक्त में कहीं भी कोई जा रहा है उसको कोई डर नहीं रहता है कि कोई उसे कत्ल, क्योंकि अगर कत्ल किया किसी ने तो उसको अगर ये पता है कि फिर मुझे भी कत्ल कर दिया जाएगा तो आदमी कत्ल करने से बचेगा, नहीं करेगा, ये ऐसी हरकत नहीं करेगा। तो एक जो है शख्स पर अगर इस हुक्म को नाफिज किया जाता है, इस कानून को नाफिज किया जाता है, तो पूरी कौम महफूज हो जाती है। ये किसकी हिफाजत हुई मेरे भाई? ये जान की हिफाजत। उसके लिए अल्लाह तबारक व ताला ने किसास का कानून रखा है और ये इसी कायदे से जुड़ा हुआ है। अब जो है इज्जत आबरू की हिफाजत, इज्जत आबरू की हिफाजत, इज्जत आबरू की हिफाजत के लिए दो कानून रखा है शरीयत में। एक तो क्या है कि हर आदमी की अपनी इज्जत होती है मेरे भाइयों। अगर किसी की इज्जत को कोई नीलाम करना शुरू कर दे, किसी की इज्जत से खिलवाड़ करना शुरू कर दे, तो जिसकी इज्जत से खेला गया हो आप उसको कितनी तकलीफ होती है उससे पूछ करके देखिए। तो ये इज्जत से खिलवाड़ दो तरह से होता है। एक खिलवाड़ ये होता है इज्जत से कि किसी पर झूठा इल्जाम लगा दिया जाए। किसी भी खातून पर झूठा इल्जाम लगा दिया गया कि ये औरत ने ऐसा किया है, झूठा इल्जाम। किसी भी आदमी पर पाक जो है दामन आदमी है, कोई उसने गलती नहीं किया, कोई जिनाकारी बदकारी नहीं किया, लेकिन किसी ने उसके ऊपर जिनाकारी का इल्जाम लगा दिया। इल्जाम लगने से उस आदमी की इज्जत तो चली जाती है। तो झूठा किसी पर इल्जाम न लगाए कोई, उसके लिए शरीयत ने लोगों की इज्जत की हिफाजत के लिए ऐसा झूठा इल्जाम लगाने वालों को 80 कोड़े की सजा रखी है। कितने कोड़े मेरे भाइयों? 80 कोड़े की सजा रखी है। 80 कोड़े पड़ेंगे उसके ऊपर जो है अगर उसने किसी पर झूठा इल्जाम लगाया है। इसी तरह से अगर कोई शख्स किसी औरत की इज्जत को तार तार करता है, ये जो है इज्जत पर हमला करने की दूसरी शक्ल है कि किसी औरत पर अगर उसने हमला किया और उसकी इज्जत से खेला, उसको जो उसके साथ बदकारी किया, तो ऐसे जानी और बदकार की सजा इस्लाम में अगर वो शादीशुदा है तो उसे पत्थर मार मार करके हलाक कर दिया जाएगा। गैर शादीशुदा है तब भी 100 कोड़े लगाए जाएंगे। ये सजा इस्लाम में क्यों रखी गई? हालांकि जिसको सजा दी जा रही उसको तो नुकसान है, लेकिन इस नुकसान को बर्दाश्त किया जाएगा, पूरी जो है कौम की बहन बेटियों की इज्जत को महफूज करने के लिए। एक शख्स को अगर सही माने में सजा मिल जाए तो सारी जो है बहन बेटियां महफूज हो जाएंगी, उनकी इज्जतें महफूज हो जाएंगी। और इस्लाम ने यही चीज रखी है, मैं ये जो है शरीयत के मकासिद हैं मेरे भाई। तो इसलिए इस्लाम ने ये सख्त सजाएं रखी है। अब उसके बाद अब आखिरी चीज क्या है इसमें मकासिद शरीयत में? अक्ल की हिफाजत। अक्ल की हिफाजत, अक्ल भी बड़ी नेमत है अल्लाह तबारक व ताला की, उसकी हिफाजत जरूरी है। इसकी हिफाजत के लिए शरीयत ने क्या रखा है कि अगर कोई शराब पीता है तो शराब पीने वाले को 40 कोड़े की सजा रखी है। 40 कोड़े लगेंगे। क्या हुआ ये? क्या मसला है ये? आप बता सकते हैं कि अब कहेंगे कि इस आदमी को जिसको कोड़े लगाए जा रहे हैं इसको तो नुकसान है ना, उतनी तकलीफ होगी उसको, तो ये खास नुकसान बर्दाश्त किया जाएगा। पूरी कौम को शराब की लत में मुब्तला करने से बचाने के लिए, हर एक के दिल में ये डर हो कि अगर हमने शराब पी तो हमें 40 कोड़े लगेंगे, अगर ये डर होगा तो लोग शराब नहीं पिएंगे।
और इस तरह से अकलें लोगों की महफूज रहेंगी। अब तो ये तो शराब की बात थी, अब आज के जमाने के जो ये हीरोइन कोकीन पता नहीं क्या क्या होता है, ये नशे वाली जो चीजें हैं आज, जो शराब से भी कहीं ज्यादा नुकसान पहुंचाने वाले हैं, जो मुख्तलिफ किस्म के ड्रग्स जो है लेते हैं लोग, वो तो और ज्यादा इंसान जो है बिल्कुल जो है सोचने समझने की उसकी सलाहियत खत्म हो जाती है। तो ऐसी तमाम चीजें मेरे भाइयों क्या है, उसकी सजा तो 40 कोड़े से कहीं ज्यादा है। ऐसा करने वालों को हो सकता है इस्लामी हुकूमत रहे तो ऐसे लोगों को जमीन पर फसाद पैदा करने की वजह से कत्ल की सजा भी दे दे, पूरी कौम को इससे बचाने के लिए ऐसा रखा गया है। अब ये चीजें आपको मकासिद शरीयत की रोशनी में मैंने किस तरह से इस्लाम में जो सजाएं रखी गई हैं और उन सजाओं में इसी कायदे को, यानी यही लॉजिक है, यही कायदा है उसमें, और इसी कायदे के तहत ये सजाएं रखी गई हैं। और इससे आपको अंदाजा हो रहा होगा कि हम जिस दीन के मानने वाले हैं उस दीन में किस तरह से हर चीज में एक लॉजिक है, हर चीज अपने आप में अक्ल के मुताबिक है, फितरत के मुताबिक है। किसी से भी आप पूछें जिसके पास वाकई माने में अक्ल होगी तो जरूर कहेगा, अकल सलीम अगर रखता है, कि पूरी कौम को नुकसान से बचाने के लिए थोड़ा नुकसान, किसी खास शख्स का नुकसान बर्दाश्त किया जा सकता है, ज्यादा नुकसान से बचाने के लिए, सबको नुकसान से बचाने के लिए थोड़ा नुकसान तो बर्दाश्त किया जा सकता है। पूरा दांत अगर खराब हो जाएगा, एक दांत जो है कीड़ लग गया है उसकी वजह से, अगर ये है कि अगर इसको निकाला नहीं गया तो पूरा दांत ही खराब हो जाएगा, तो अक्ल का तकाजा क्या है कि जो दांत खराब है उसको निकाल दिया जाए कि जो है दूसरा दांत मुतासिर ना हो। यही है, ये नुकसान है लेकिन इसको बर्दाश्त कर लिया जाएगा। तो आम, ये तो खैर इस कायदे के तहत नहीं आता, ये दूसरे कायदे के तहत आता है, लेकिन मैं आपको एक बात कह रहा हूं कि कोई भी शख्स उसकी अकल में ये चीज आती है, ये मुकम्मल तरीके से सेंस है, ये इंसान जो है कि जो है अकल है, ये लॉजिक है, और उसी के मुताबिक शरीयत के ये मसाइल भी है। कहीं भी ऐसा नहीं है कि किसी पर कोई जुल्म किया गया। अब मैं आपसे जो है कुछ सवालात करूंगा तो देखेंगे आप जो है इस कायदे को कहां तक समझे। एक आदमी जादूगर है, जादू और मैजिक जिसे कहते हैं, तो जादू करता है, जादू करके लोगों को नुकसान पहुंचाता है, तो जादूगर जिसे कहते हैं, मैजिशियन जिसे आप कहते हैं, तो ये जादूगर की सजा इस्लाम में कत्ल है। ये शरीयत के मकासिद में से किस मकसद में ये चीज आती है कि उसकी कत्ल की सजा रखी गई? जी जिसे एक इंसान लोगों को की जान बचाने के लिए, क्योंकि ये जादूगर जो है ना, ये लोगों को नुकसान पहुंचाता है, तो जनरल पब्लिक को इसके नुकसान से बचाने के लिए, इसके जादू के नुकसान से बचाने के लिए इस जादूगर को ही खत्म कर दिया जाए। तो ये एक आदमी का नुकसान हुआ कि जादूगर का नुकसान हुआ कि उसकी जान गई, लेकिन पूरी पब्लिक उसके नुकसान से महफूज हो जाएगी, उसके जादू के नुकसान से महफूज हो जाएगी। तो ये मेरे भाइयों मसला है। मैं अब आपको एक दूसरा सवाल करता हूं, जो है वो जो उसका जवाब अगर आप दे देंगे तो मैं समझूंगा कि ये कायदा आपको अच्छी तरह समझ में आ गया। कहीं कहीं कुछ झोला छाप डॉक्टर कहलाते हैं, क्या कहलाते हैं मेरे भाइयों? झोला छाप डॉक्टर, यानी कुछ नहीं जानते फिर भी क्या करते हैं, लोगों को दवाइयां जो है देते फिरते हैं। ऐसे लोगों पर पाबंदी लगाए हुकूमत कि ये लोग किसी को दवा नहीं दे सकते, झोला छाप डॉक्टरों को लोगों को दवाइयां देने से मना किया जाए, तो ये इस कायदे जो आज का कायदा है उस कायदे के लिहाज से कौन से इसमें आएगा, शरीयत के जो मकासिद हैं उनमें से किस हिस्से में आएगा?
एक वही इंसान के जान की हिफाजत के लिए। जान की हिफाजत, इसीलिए कहते हैं इसको फारसी में कि नीम हकीम खतरे जान, नीम हकीम खतरे जान, जो आधा हकीम होता है ना, ये जान का खतरा इससे होता है। तो लोगों की जान की हिफाजत के लिए ऐसे लोगों पर ये डॉक्टरी का पेशा इख्तियार करने से उनको मना कर दिया जाएगा। जी, इसी से जुड़ा हुआ एक और सवाल आपसे करते हैं। कुछ लोग हैं जो फतवे देते फिर रहे हैं लोगों को, हालांकि उनके पास दीन का कोई सही इल्म नहीं है। कहीं थोड़ी बहुत तकरीरें वगैरह सुन ली लोगों की और फतवे देना शुरू कर दिए। सही माने में फतवा देने की सलाहियत उनके पास नहीं है, फिर भी फतवे दे रहे हैं। ऐसे शख्स पर फतवे की पाबंदी लगा देना, ये फतवा नहीं दे सकते, ये किस मकसद के तहत आता है? एक दीन की हिफाजत के लिए, लोगों के दीन की हिफाजत के लिए। दीन की हिफाजत के लिए, दीन की हिफाजत के लिए मेरे भाइयों, ऐसे लोगों को फतवा देने की इजाजत नहीं होनी चाहिए, वरना तो क्या करेंगे? लोगों की अपनी मर्जी के लिहाज से, अपनी तबीयत के लिहाज से वो अपने फायदे के लिए फतवे देते रहेंगे और लोगों को दीन का नुकसान होता रहेगा। जो चीज हराम है, खामखा उनकी वजह से लोग उसके ऊपर अमल करते रहेंगे, या जो चीज हलाल थी, खामखा लोग उसको हराम समझ करके छोड़े बैठे रहेंगे। तो ये चीजें हैं, ये जो है आपको हमने पेश की है। अब उसके बाद जो है, अब आपके सामने हम कुछ मिसालें पेश करेंगे इस कायदे का। हमने कहा हमारी पूरी जिंदगी से इसका ताल्लुक है, तो अब पूरी जिंदगी से उसका ताल्लुक है तो लेन देन के कुछ मसाइल होते हैं, खरीदने बेचने के कुछ मसाइल होते हैं। मैं उसी उसकी कुछ जो है मिसालें आपके सामने पेश करूंगा। शरीयत में जो लेन देन के उसूल बताए गए हैं, जो लोग भी ये हदीसें पढ़े हुए हैं लेन देन वाली, उनको ये अच्छी तरह से पता है कि उन हदीसों में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसी तमाम शक्लों को हराम करार दिया है खरीदने और बेचने में, जिसमें किसी एक शख्स का तो फायदा होता है लेकिन जनरल पब्लिक को उसका नुकसान होता है। तो शरीयत ने क्या किया, इसको हराम करार दिया, बल्कि इसके मुकाबले में ये इसको जो है ये जायज करार दिया शरीयत ने कि अगर एक शख्स का नुकसान होता है लेकिन उससे पूरी पब्लिक को अगर फायदा हो रहा है तो इस नुकसान को बर्दाश्त भी किया जा सकता है। ऐसी जो है शक्लें मिलती हैं। मैं अब आपको कुछ जो है इसकी बातें पेश करता हूं। शरीयत में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ला यबीयो हाज़िरुन लिबादिन, ये लेन देन के मसाइल, खरीदने और बेचने के मसाइल है, कि कोई शहरी किसी देहाती का सामान न बेचे। जमाने में होता ये था कि जो है देहात से लोग सामान लेकर के आए तो शहर में या जहां पे आबादी है वहां पे लेके गए, तो जैसा रहे कीमत लगती है वैसा बेच करके चले जाते, बेच करके चले जाते। अब जो है कोई शहर में रहने वाला शख्स उससे ये कहता है, दलाल बन करके, उसका एजेंट बन करके, दलाल कहते थे उनको ऐसे लोगों को, ब्रोकर कह सकते हैं आज की जबान में आप, ब्रोकर बन करके क्या करता है जो है, अरे भाई आप इतने में आकर के बेच के चले जाते हो, इतना सस्ता आप आते हो, मेरे पास ला करके सामान छोड़ दिया करो, मैं आराम से इसको ज्यादा कीमत में बेचूंगा, आपको भी ज्यादा फायदा मिलेगा, मैं भी जो है उस पर फायदा उठाऊंगा, तो मैं आपको और ज्यादा कीमत में बेच करके दे दूंगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे मना फरमाया, हालांकि इसमें फायदा है उस सामान के लाने वाले का भी और ये जो सामान उसका बिकवाएगा इसका भी फायदा है, लेकिन इनके खास फायदे का जो है ख्याल नहीं किया गया, क्योंकि इनके इस खास फायदे में होगा ये कि जनरल पब्लिक का नुकसान है। और जब इससे मना कर दिया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, तो इसका नुकसान सिर्फ उसी शख्स का होगा जो सामान लेकर के आ रहा है, उसका नुकसान है इसमें कि अगर जो है ये ना किया जाता तो थोड़ा और जो है अपने शहर के किसी आदमी के साथ मिल करके और ज्यादा नफा कमा करके वो बेच सकता था, तो उसको नुकसान है उसमें थोड़ा, लेकिन ये उसका पार्टिकुलर नुकसान है, लेकिन जनरल पब्लिक को इसका फायदा है।
इसके मुकाबले में अगर ये इजाजत दे दी जाए कि कोई जो है बिचौलिया या कह लीजिए कि जो है कोई ब्रोकर उसके पास हो जाए, वो सामान फिर उसके जरिए से वो बेचे, तो ये सामान महंगा बेचेगा, तो महंगा बेचने की वजह से उस महंगाई की मार पूरी पब्लिक पर पड़ेगी। तो आम लोगों को नुकसान से बचाने के लिए क्या किया है, शरीयत ने इसे गवारा किया है और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना कर दिया कि कोई शहरी देहाती का सामान नहीं बेचेगा। वो आए उसको बेच करके जाने दो, और इस तरह से बेच करके जाएगा सामान की फरावानी रहेगी, सामान जो है महंगा नहीं बिकेगा उसमें। तो ये शरीयत का हुक्म है, ये इसी कायदे के तहत ये चीज आती है। और उसके बाद आपको एक दूसरी इसी के बिल्कुल उल्टी एक दूसरी मिसाल है कि कभी ऐसा होता था उस वक्त कि जो है लोग सामान लेकर के आते हैं तो ला करके बाजार में बेचेंगे चले जाएंगे, तो बाजार में आएंगे उनको कीमत का पता चलेगा, सब चीजें होंगी, इस तरह से उसके लिहाज से बेचेंगे, बेच करके जाएंगे। तो इसमें क्या होता था कि बाज मरतबा कुछ लोग रास्ते में ही जा करके उनसे जो है मुलाकात करके रास्ते में उनसे पूरा सामान खरीद करके वो लेकर के चले आते थे, उनको बाजार तक पहुंचने नहीं देते थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे मना फरमा दिया। क्यों मना फरमाया कि इससे क्या है, ठीक है ये आदमी जो जा करके वहां पर खरीद लिया, ये ला करके ज्यादा नफा कमा करके बेचेगा, इसका तो फायदा है, और जो इसको मना कर दिया गया तो उसको मना करने की वजह से उस फायदा कमाने की जो उसकी कैपेसिटी थी उससे उसको नुकसान तो हुआ, लेकिन अगर इसकी इजाजत दे दी जाएगी तो पूरी पब्लिक को इसका नुकसान उठाना पड़ेगा। कैसे नुकसान उठाना पड़ेगा कि अब ये पूरा माल जब लेकर के ये खुद जो है अपने कब्जे में कर लेगा और खुद खरीद लेगा तो मन चाही कीमत पर बाद में जैसे चाहेगा बेचेगा और पूरी पब्लिक को इस नुकसान को भुगतना पड़ेगा। तो जनरल पब्लिक को आम नुकसान से बचाने के लिए इस खास नुकसान को गवारा किया जा सकता है और ऐसी पाबंदी लगाई जा सकती है और शरीयत ने यह पाबंदी लगाई है। ठीक है, तो ये जो है बातें हैं मेरे भाइयों। इसी से जुड़ी हुई कुछ चीजें और भी हैं। जनरल नुकसान से बचाने के लिए या जनरल पब्लिक को नुकसान से बचाने के लिए जो है खास नुकसान को गवारा किया जा सकता है, इसी कायदे से जुड़ी हुई कुछ चीजें हैं शरीयत में आज भी जो है, यानी अगरचे की शरीयत का हुक्म नहीं है लेकिन हालात के लिहाज से आज ये चीज की जा सकती है। जैसे गवर्नमेंट किसी चीज की कीमत मुतय्यन कर दे। अब हमारे यहाँ क्या होता है, पेट्रोल डीजल की कीमतें मुतय्यन होती है, बहुत से मुल्कों में मुतय्यन होती है। तो गवर्नमेंट ने एक कीमत मुतय्यन कर दी है कि इससे ज्यादा में आप नहीं बेच सकते पेट्रोल को, डीजल को, ऐसी और भी बहुत सी चीजें होती है जिसकी कीमत मुतय्यन कर दी जाती है। इस मुतय्यन यानी कीमत के मुतय्यन करने की वजह से उस बेचने वाले का ये नुकसान तो हो, हालांकि उसका कोई नुकसान है नहीं, लेकिन उसके लिए जो एक गुंजाइश थी कि अगर ये कीमत मुतय्यन ना होती तो और ज्यादा वो नफा कमा सकता था, तो उसके लिहाज से ज्यादा नफा कमाने का जो मौका उसको मिल सकता था, अवसर मिल सकता था, वो उसके लिए नहीं है जब गवर्नमेंट ने बाकायदा कीमत की तायिन कर दी है। लेकिन क्यों कर दिया, ये खास नुकसान उसका बर्दाश्त किया जाएगा जनरल पब्लिक को नुकसान से बचाने के लिए। अगर ऐसा ना करें तो ये सारे पेट्रोल पंप वाले जो है आपस में मुत्तहिद होकर के तय कर लेंगे इससे कम में कोई नहीं बेचेगा, तो अब सारी पब्लिक को पेट्रोल की डीजल की जरूरत है तो लोगों को कितनी परेशानी हो जाएगी। तो जनरल पब्लिक को नुकसान से बचाने के लिए इस तरह की चीजों की कीमत मुतय्यन की जा सकती है हुकूमत की तरफ से और ये जायज है। अगर कोई इस्लामी हुकूमत हो तो वो भी ये काम करे, उसके लिए ये चीज जायज है। इसी तरह से एक और मसला है, एहतिकार से मना किया गया है।
एहतिकार आप समझते होंगे, एहतिकार का मतलब ये होता है कि आप कोई भी जो है सामान बेचने वाला ताजिर किसी भी सामान के लिए शॉर्टेज पहले पैदा करता है। शॉर्टेज कैसे पैदा करते हैं कि सामान को गोदामों में जमा कर लेते हैं, बाहर नहीं निकालते। तो बाहर ये चीज जाहिर होती है कि शॉर्टेज है इसकी, और जब किसी चीज की शॉर्टेज जो है होती है, जाहिर हो जाए, तो फिर उसकी कीमत खुद ब खुद बढ़ जाती है। आप तो देख ही रहे हैं आजकल प्याज की कीमत क्या चल रही है। तो ये हालात होते हैं, ये क्या है, एहतिकार कहते हैं अरबी में इसको, यानी कुछ लोग जो है माल को खरीद करके अपने गोदामों में भर लेते हैं, जिसकी वजह से उस सामान के लिए शॉर्टेज पैदा हो जाती है। जब डर थोड़ा सा लगता है कि कुछ कमी चल रही है, तो मजीद कमी जो है पैदा करने के लिए ऐसा कुछ कर लेते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे मना फरमाया। इसको मना करने से जो आदमी जिसके पास पैसा था, वो सामान खरीद करके वो अपने गोदाम में भर लिया, तो बाद में बेचेगा तो ज्यादा पैसा मिलेगा। तो ये जो ज्यादा पैसा कमाने का उसे अवसर मिल रहा था, एक अपॉर्चुनिटी थी, एक मौका था, उसको ये मना करने की वजह से उसका उससे नुकसान हुआ। अब उससे वो फायदा नहीं, लेकिन ये खास नुकसान है जो इस ताजिर का है। लेकिन अगर इसकी इजाजत देंगे तो जनरल पब्लिक का नुकसान हो जाएगा। जनरल पब्लिक का नुकसान क्या है कि वो सामान की कीमत बहुत ज्यादा हो जाएगी मेरे भाइयों, तो उस सामान की कीमत आसमान से बातें करने लगेगी, आम लोगों की पहुंच से वो चीज बाहर हो जाएगी। तो ये चीज है, आम पब्लिक को, जनरल पब्लिक को नुकसान से बचाने के लिए इसको जो है मना कर दिया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एहतिकार से मना फरमाया। कोई सामान इस नियत से जो है अपने गोदाम में भर करके रख लेना कि शॉर्टेज पैदा करके कीमत में इजाफा करवा करके हम फिर निकालेंगे और ज्यादा नफा कमाएंगे, तो ज्यादा नफा कमाने की हवस में ऐसी कोई हरकत करना, शरीयत ने इसको हराम करार दिया, इससे मना किया है शरीयत ने। तो ये है मेरे भाइयों, ये है मसला और ये है आज की बात जो आपके सामने जो है पेश की गई। आज का ये कायदा है, और हमने आपसे ये भी कहा कि हमारी पूरी जिंदगी से इसका ताल्लुक, हमारा जो तालीम का निजाम होता है, एजुकेशनल सिस्टम जो है, इसी तरह से और भी चीजों के जो सिस्टम होते हैं, ये सारे सिस्टम इसी एक कायदे के तहत आते हैं। क्यों सिस्टम बनाया जाता है किसी चीज का? ये सिस्टम बनाया ही जाता है नुकसान से बचाने के लिए। इस सिस्टम की वजह से कभी किसी खास शख्स को कोई नुकसान हो सकता है, लेकिन उसके खास नुकसान को बर्दाश्त करेंगे जनरल जो है लोगों को नुकसान से बचाने के लिए। अब कोई भी एक सिस्टम है, आप कहीं जो है किसी स्कूल की बात ले लीजिए, स्कूल में सिस्टम बना दिया गया है कि आपको 7:30 को स्कूल में रहना है। अब क्या होता है उसमें, 7:30 को आप आए तो ठीक है गेट से अंदर, अगर 7:30 के बाद आए तो गेट के बाहर ही रहना पड़ेगा, अंदर नहीं जा सकते। अब यहां क्या है, आप कहेंगे कि भाई आप इसको अंदर नहीं जाने दे रहे हो, तो इस बच्चे का, इस स्टूडेंट का तो इसमें नुकसान है ना, फायदा क्या है आपको इससे? ये खामखा इसका नुकसान छोड़ देते, जाके बैठता तो कुछ तो सीख लेता था, आपने उसको अंदर जाने ही नहीं दिया, तो नुकसान है ना उसका? हाँ नुकसान है, लेकिन इस खास नुकसान को बर्दाश्त किया जाएगा पूरे बच्चों को नुकसान से बचाने के लिए। कैसे? कि अगर ऐसे ही छोड़ते गए तो आज एक है, कल दो होगा, परसों 10 होंगे, और निजाम की कोई हैसियत नहीं रह जाएगी। इसलिए वो इदारे जहां जो सिस्टमेटिक नहीं होते हैं, जहां कोई सिस्टम नहीं होता है, तो देखेंगे आप कि वहां से पढ़े हुए जो बच्चे होते हैं उनकी जिंदगी भी ऐसे ही रहती है। आज हमारा हाल भी ऐसे ही हो गया, दूसरी कौमों ने हमारे इन जो है जाब्तों और कायदों से जो है फायदा उठाया, जो इस्लामी जाब्ते और कायदे थे उससे फायदा उठाया, और हम लोग खुद ही छोड़ बैठे।
आप किसी क्रिश्चियन स्कूल में चले जाइए, जो टाइम है उस टाइम पर गेट बंद हो गया, फिर उसके बाद कोई भी आए नहीं खोला जाएगा, जिसका नतीजा ये होता है कि हर कोई वक्त से पहले हाजिर हो जाता है, और बड़ी पाबंदी होती है उनके यहाँ वक्त की। यानी हमारे अपने इस मुल्क में भी जो क्रिश्चियन स्कूल है उनके स्कूलों में बड़ी पाबंदी, बड़ा डिसिप्लिन होता है। ये हम खुद भी तारीफ करते रहते हैं उसकी, लेकिन खुद हमारा हाल ये है कि हमारे जो मैनेजमेंट के स्कूल होते हैं उसमें कोई पाबंदी नहीं। क्यों? यही मसला होता है मेरे भाई, यही चीज होती है। तो ये एक बात है, इसको हमें ध्यान में रखना चाहिए कभी भी जो है कि किसी खास शख्स के नुकसान को बर्दाश्त किया जा सकता है जनरल नुकसान से लोगों को बचाने के लिए, या जनरल पब्लिक को नुकसान से बचाने के लिए खास नुकसान को गवारा किया जा सकता है, बर्दाश्त किया जा सकता है, कोई हर्ज की बात नहीं है। ये चंद बातें थी। अब आपका कोई सवाल हो तो आप सवाल कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम शेख। वालेकुम अस्सलाम शेख, कभी कभी ऐसा होता है कि सीजन के टाइम पे बहुत ज्यादा फसल होता है और इतना ज्यादा हो जाता है कि उसका असल बेचने में कीमत नहीं मिलता है, तो लोग स्टोर कर लेते हैं कि ऑफ सीजन में इसको बिक्री किया जाएगा, वो लोगों को भी फायदा होगा और उनको भी फायदा होगा, तो क्या ये जायज है? जी हाँ, जायज है। आप जो कह रहे हैं ना वो क्या है, मैं आपको उसकी शक्ल बता दूं। एहतिकार जो कहते हैं वो ये होता है ना कि आप सिर्फ सिर्फ और सिर्फ क्या है, शॉर्टेज पैदा करने के इरादे से आप कोई चीज रख लेते हैं। बाकी अगर आप पूरा एक ही मरतों में बेच देंगे, आप जैसे जो है आपका चावल का मसला है, तो वो तो चावल साल भर ना खाना है लोगों को, एक ही दिन थोड़ा ना पूरा खाना है जी। तो थोड़ा थोड़ा करके ऐसे ही बेचते जाएंगे, तो कुछ चावल ऐसे भी होंगे जो रखे भी रहेंगे। तो एक सिस्टम होता है, असल चावल के अंदर ये होता है कि जो पुराना चावल होता है वो ज्यादा जो है लोग उसको पसंद करते हैं, तो उसकी कीमत ज्यादा होती है और नए चावल की कीमत कम होती है। तो हमने चावल को पुराना करके बेचा, ये जायज है। कब ये चीज हराम होगी? कि मार्केट में चावल की कमी है और आप खामखा रखे हुए कि महंगा होगा तब बेचेंगे, तो ये हराम हो जाता है। लेकिन कोई कमी नहीं है, वो तो अपना जैसे हमेशा होता है वैसे ही चावल हुआ है, और चावल है हर जगह पर चावल है, लेकिन पुराना चावल लोग खरीदते हैं, तो पुराना चावल हम करके बेचेंगे तो हमको उसका रेट अच्छा मिलेगा, उसके लिए हम पुराना करके उसे बेचते हैं। लोगों की वो भी जरूरत है पुराना चावल, तो लोग अपने अपने घरों में इकट्ठा करेंगे तो लोगों के घरों में इतनी जगह कहाँ है, तो उसके लिए हम खुद अपने स्टोरेज बना करके रखते हैं कि हमने उसमें इकट्ठा करके रखा, साल भर के बाद निकाला और उसको बेच दिया, तो फिर जो है पैदा हो जाएगा तो फिर जो है हम ऐसे ही करेंगे। तो हमेशा हमारे गोदाम में उतना रहता है, वो एक रूटीन सिस्टम बन गया है उसका, ऐसा नहीं है कि हमने शॉर्टेज पैदा करने के लिए उसे जमा किया है, तो इसमें कोई हर्ज नहीं है जो आप सवाल कर रहे हैं। जी हाँ जी, बोलिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह वबरकातुहू। जी एक हमारे कलकत्ता में ज्यादातर जो मस्जिद है, चाहे वो हनफी भाई का हो या बरेली मस्जिद जो है, सबके जो इमाम साहब है वो दुआ ताबीज लिखते हैं, बाकायदा उनका एक फीस मुकर्रर है कि ये फलाना दिन से फलाना दिन तक आने का 200 रुपया और फलाना दिन आने का 100 रुपया ये टिकट है। तो इनका भी काम तो वही जादूगर के तरह ही होता है, ये तो लोगों को फायदा क्या आपको लगता है, नुकसान ही पहुंचा? काम नहीं है ये भी, काम गलत है, लेकिन खैर ये जादू का काम नहीं है, तावीज का, ये धोखाधड़ी का काम है, ये धोखा देते हैं, उससे कुछ होता नहीं है। अच्छे की कहते कि ये मौकिल हासिल किया हुआ है, मैं तो बाकायदा एक ऐसे जानता जो गुलबरीज देते हैं, बोलते लिया के गुलबरीज रख दो अपने घर में और चार दिन बाद देखा। ये जो है ना कुछ होता नहीं है इनका। अच्छा, अगर वो जो ऐसा करता है कि ऐसा है उसके पास, तो फिर वो जादूगरों के हुक्म में आ जाता है, वो असल में जादू करने वाले लोगों का मसला हो जाता है, लेकिन ऐसा होता नहीं, वो धोखा देते हैं लोगों को, यानी झूठी बात। एक अच्छे इमाम साहब है, मस्जिद के बड़े इमाम साहब है, वो तो आपको जाने से आप जब प्रॉब्लम बताओगे तो आपको अगरबत्ती देंगे एक डब्बा, और बोलेंगे अगरबत्ती एक हफ्ता जलाना और इसका जो छाई निकलेगा वो फिर एक हफ्ते बाद लेके आना, और फिर वो ही अगरबत्ती को लकड़ी
वो सब बताएंगे आपका क्या प्रॉब्लम है, नहीं है, कैसे सॉल्यूशन होगा, फिर बाद में फिर पेमेंट का बात होगा कि 4,000 देना है और 5,000 देना है। जी हाँ बिल्कुल गलत है, ये सारी चीजें क्या है, गलत है। और दीन की हिफाजत के लिए इन सब पर पाबंदी लगाई जाएगी। अगर वाकई इस्लामी जो है हुकूमत होती तो इन सब पर पाबंदी लगनी चाहिए, क्योंकि लोगों की दीन की हिफाजत की जाए, तो मकसद शरीयत की। जी हाँ, लेकिन आप यहाँ कुछ कर नहीं सकते ना, क्योंकि अब यहाँ आपको जो है उसमें, और उनको भी आजादी, आपको भी आजादी, जी कुछ कर नहीं सकते, तो बस दुआ ही कर सकते हैं अल्लाह ताला इनको हिदायत दे। जी हाँ दुआ ही कर सकते हैं, आप जो है समझा भी सकते हैं कि आप गलत कर रहे हैं। अरे समझाने जाएंगे शेख तो वो तो तलवार लेकर उनके बाहर लोग खड़े हैं। अच्छा, उनके फिर लोग हैं, उनको पहले उनसे टिकट बनाना पड़ता है, टिकट बना के फिर अंदर जाना पड़ेगा। वही मौलाना जब स्टेज में प्रोग्राम करते हैं तो बोलते दुआ तामीज नहीं करना चाहिए। अच्छा, हाँ खुद कर रहे हैं वो, मतलब आप मत कीजिए दुआ ताबीज, वो करेंगे, इनका कहना मतलब अरे मौलाना नहीं कर सकता। आज के दौर में ऐसे बहुत से लोग हैं जो आलिम कहलाते हैं, हालांकि सही माने में वो आलिम नहीं है। ऐसे लोगों को आलिम कहना भी इल्म की तौहीन है, जिनके पास जो है, जो इस तरह से पैसे कमाते हैं, गलत अंदाज से पैसे कमाते हैं, ऐसे लोगों को तो आलिम कहना भी नहीं चाहिए, इल्म की तौहीन है ये। जी ठीक है सर, जज़ाकअल्लाह खैर। शेख, इहतिकार खाने के साथ खास है या कोई भी सामान ऐसा हो जिसकी आम जरूरत है लोगों को? फिर से बोलिए। इहतिकार खाने के साथ खास है या ऐसी कोई भी चीज जो लोगों को उसकी आम जरूरत हो? जी हाँ, कोई भी ऐसी चीज जिसकी लोगों को आम जरूरत है और हर किसी को उसकी जरूरत है और लोगों की जिंदगी से उसका गहरा ताल्लुक हो गया है कि उसके बगैर अब लोगों की जिंदगी का तसव्वुर नहीं कर सकते आप, तो वो सारी चीजें उसमें दाखिल हैं। ऐसा नहीं है कि ये खास खाने पीने की चीजों के लिए है। वो चीज जो पहले जो होती थी वो खाने पीने की चीजों के ताल्लुक से ही ये चीजें होती थी, और खाने पीने की चीजें ही पहले ऐसी मानी जाती थी कि इंसान की जिंदगी उसी से जुड़ी हुई है, खाएगा पिएगा नहीं तो जिंदा कैसे रहेगा। आज तो हमारी जिंदगी से और भी कुछ ऐसी चीजें जुड़ गई हैं जो बिल्कुल जो है समझ लीजिए कि उसके बगैर जिंदगी का कोई तसव्वुर नहीं। जैसे आजकल डीजल और जो है ये पेट्रोल वगैरह है, ये जो ये सब जितनी चीजें हैं ना, इस तरह की ऐसी जुड़ गई हैं लोगों से कि अगर ये ना हो तो एक दिन भी लोगों के लिए मुश्किल हो जाएगा। तो अगर कभी कोई ये हो जाता है, हड़ताल वगैरह का मसला रहता है, कहीं कुछ जो है मुजाहरे वगैरह का मसला रहता है कि जो है पेट्रोल पंप बंद रहेंगे, तो लोग पहले से ही अपने पास अपनी गाड़ियों में मुख्तलिफ चीजों में ये जो जिनकी जरूरतें होती हैं ये पहले से लोग उसको इकट्ठा कर लेते हैं, इसीलिए पहले से उनको ऐलान करना पड़ता है। इतनी सख्त जरूरत है लोगों को, उसके बगैर जिंदगी बिल्कुल जो है ठप पड़ जाएगी। इंटरनेट क्या है आजकल लोगों की जिंदगी के लिए, यानी ऐसा मामला इसका हो गया है कि इसके बगैर जिंदगी बिल्कुल अधूरी हो जाएगी आपकी। तो ऐसी चीजों में भी अगर कोई शख्स सिर्फ फायदा हासिल करने के लिए, लोगों को लूटने के लिए कुछ भी जो है बनाता है, तो गवर्नमेंट की तरफ से उस पर पाबंदी लगनी चाहिए ताकि जनरल पब्लिक को किसी नुकसान से बचाया जा सके। जी जी शेख, एक प्रॉपर्टी है या कोई फ्लैट है जो जिसका असल दाम बन के जब तैयार हो गया तो समझो 50 लाख था, और अभी 6 महीने में वही चीज डिमांड की वजह से बोलो या मतलब जनरली ऐसा रहता है कि मुस्लिम एरियाज में जो प्रॉपर्टीज बनती है उसका रेट जनरली बहुत जल्दी ऊपर हो जाता है, क्योंकि सब लोग वही मुसलमान मतलब वही आ जाते हैं, और कहीं उनको मिलता नहीं तो वही आके लेते हैं। तो वैसा प्रॉपर्टी हाइक होने से, रेट बढ़ने से जो गरीब मुसलमान है उनको तकलीफ हो जाती है कि वहाँ वो उस एरिया में आए या वहाँ पे आके बसे, तो ये ऐसा प्रॉपर्टी का रेट बढ़ना इतना ज्यादा जायज है क्या? इसमें कोई मसला नहीं है। असल में ये प्रॉपर्टी रेट हो या कोई भी चीज जो रेट बढ़ता है ना, इसका जो है कोई यानी किसी खास आदमी की वजह से बढ़ रहा है तो आप उसके ऊपर पाबंदी लगा सकते हैं, कुछ कर सकते हैं, किसी खास आदमी से ताल्लुक नहीं है इसका। ये क्या होता है कि जिस चीज की डिमांड ज्यादा होती है ना,
तो रेट वहां पे बढ़ता है, उसका रेट बढ़ता है, ये जनरल बात है, यानी जो है एक आम सी बात है ये, तो इसमें कोई कानून नहीं हो सकता, कोई जो है उस पर पाबंदी नहीं हो सकती, ये सबके साथ जुड़ा हुआ है ना, किसी खास आदमी के साथ जुड़ा हुआ नहीं है ये जो है। तो आप किसी भी चीज को जब डिमांड होती है उसकी, जैसे मान लीजिए कि किसी साल बड़ी सर्दी पड़ी, बहुत सर्दी पड़ी, तो क्या होता है गर्म कपड़े की डिमांड बढ़ गई, तो अब वो दुकानदार क्या करता है, जो पहले जो है 100 रुपए का सामान था, अभी 125 में बेचता है, 150 में बेचता है, ये कोई एक आदमी नहीं कर रहा है, वो पूरी मार्केट वैसी होती है। जी जी अच्छा, समझ रहे हैं ना, तो इसमें फिर कोई ये नहीं होता कि आप उसके ऊपर किसी तरह की कोई पाबंदी नहीं लगा सकते। ओके ऐसे हर चीज इसमें होता है डिमांड, जैसे त्योहारों के मौके पर रेट बढ़ जाता है, ये बड़ा मुझे ताज्जुब होता है कभी कभी कि जो है अजीब सा लगता है, आपको भी शायद लगता हो, आप लोगों को भी, जब ईद आती है तो हर चीज का रेट बढ़ जाता है, रमजान में फ्रूट्स का रेट बढ़ जाता है, रमजान में फ्रूट का रेट बढ़ जाता है, कुछ समझ में ही नहीं आता, जबकि बिक्री ज्यादा होती है, सामान ज्यादा बिकता है, तो आपको नफा भी ज्यादा होता है, तो कम करके देना चाहिए सही माने में, लेकिन हर चीज का रेट बढ़ जाता है। इसके मुकाबले में जब दूसरी कौमों के त्योहार होते हैं तो बड़ी ऑफर्स होते हैं और हर चीज का रेट कम हो जाता है। जी सही बात, हमने कभी सोचा नहीं इसके बारे में, ये लोग जो है इस सिलसिले में लोग सोचे अगर इसको, तो बहुत बड़ी चीज है ये, यानी अब जब जिनके पास से हम खरीदते हैं फ्रूट वगैरह रमजान में, मान लीजिए फ्रूट खरीदते हैं, तो बेचने वाले बहुत सारे मुसलमान होते हैं, उनसे कहो भाई आप लोग रेट बढ़ा के क्यों लेते हैं रमजान में, तो कहते हैं नहीं हमको ऊपर से ऐसे ही मिलता है। तो कौन जो है इसको रेट बढ़ाता है उस वक्त, अगर हम थोड़ा इस सिलसिले में जो है गौर करके इस मसले को हल करें, तो शायद जो है हमारे त्योहारों पर भी चीजें जो है ऑफर में आए और कम रेट में आए, ऐसा जो है हो जाएगा, कोई ये नहीं एक मतलब तय कर लें कि हम इससे ज्यादा कीमत पे नहीं खरीदेंगे। तो ये कच्चा सामान है, ये फ्रूट वगैरह कितने दिन तक रोक करके बेचेगा, अगर जो है 2-4 दिन के लिए इफ्तारी जो है थोड़ा रुखी फिकी ही कर ले कोई बात नहीं, तो देखिए कैसे फिर जो है रेट नीचे हो जाता है। सही बात, तो थोड़ा ख्याल करेंगे तो शायद जो है जनरल पब्लिक को इसमें नुकसान से बचाया जा सकता है। तो ये छोटे जो व्यापारी होते हैं उनका ज्यादा मसला नहीं होता, ये कहते हैं ऊपर से ही और रेट महंगा उनको मिलता है उस वक्त, ये मेन मार्केट से ही महंगा आता है। जी हाँ जी हाँ, ठीक है साहब, टाइम हो गया आज का दर्श बंद किया जाए। आखिरी सवाल शेख। हाँ जी बोलिए। ये अलहदीस लोग जब दूसरी एकात ज्वाइन करते हैं नमाज में, अगर जमात की नमाज हो रही हो तो वो पहला पकड़ते हैं, वो पहला एकात पकड़ते हैं। हनफी के यहाँ है कि वो अगर दूसरी एकात ज्वाइन कर रहे हैं तो दूसरी पकड़ के चलते हैं, तो ये किस कायदे से लिया जाता है? हाँ तो ये जो पहली रकात पकड़ते हैं, यानी वहीं पर जो है जो शुरुआत होती है वहीं से उस नमाज की शुरुआत होगी, जो यानी आप कहते हैं कि अलहदीस, ये असल में सिर्फ अलहदीस का ही नहीं है बल्कि शवाफे का भी यही है, यानी असल में ये जो है फिक्ही जो मजाहिब है ना, तो फिक्ही मजाहिब में ज्यादातर लोगों के ज्यादातर अइमा की यही राय है कि वो पहली रकात होगी, जहां से भी शुरू करेंगे वहीं से उसकी वो पहली रकात दूसरी रकात में पहुंचे तो इमाम की दूसरी रकात, इनकी पहली रकात, तीसरी रकात में पहुंचे तो इमाम की जो है तीसरी रकात है इनकी दूसरी रकात होगी, तो ये जो है पहली रकात होगी इनकी जो है इमाम की तीसरी रकात इनकी पहली रकात, तो ये जो है शुरुआत जहां से शुरू कर रहे हैं, अगर सजदा और जो है ये का मसला है और जो है ये भी है कि जो है रुकू भी मिल जाए तब भी फिर उसका जो है रकात का कोई एतबार ही नहीं है, क़याम से मिले तभी रकात का एतबार होगा। तो मैं ये कह रहा था आपसे कि इनकी दलील जो इस सिलसिले में है उसी दलील की रोशनी में ये बात कहते हैं, दलील ये है कि फमा अदरक तुम फसल्लू, लंबी हदीस है कि ये कि जब इकामत हो चुकी होती है तुम लोग आते हो नमाज के लिए तो आराम से चलते हुए आओ, पूरे सुकून और वक़ार के साथ आओ, दौड़ते भागते नहीं, जितनी तुमको नमाज मिल जाए इमाम के साथ उतनी इमाम के साथ पढ़ो, वमा फातकुम फातिम, और जो तुम्हारी छूट जाए
उसे तुम मुकम्मल करो। तो अतिमु आया हुआ है लफ्ज, तो उसके माने होते हैं पूरा करने के, कंप्लीट करने के। उसको ये नहीं है कि जो पहले छूट गई थी उसे कजा करो, बल्कि ये है कि उसे कंप्लीट करो। यानी कंप्लीट करने की बात कब आएगी कि जब आपकी शुरुआत वहीं से हुई, एक रकात आपने इमाम के साथ पाई, दो रकात पाई, और दो रकात आपकी जो है अभी बाकी है, तो आप वो दो रकात कंप्लीट करो। तो कंप्लीट करने में यही चीज आती है असल। तो वो लफ्ज जो आया हुआ ना फाकमिलु, तो उससे ये इस्तदलाल करते हैं, दलील देते हैं कंप्लीट करने की। एक जो है रिवायत में फकदू भी आया हुआ है, लेकिन अरबी दरबार में कजा के एक माना जो है कंप्लीट करने के ही आते हैं, यानी पूरा करने के आते हैं। जैसे कुरान में है फ़ैदा कोदयति सलातु, जब नमाज पूरी कर ली गई, वो कंप्लीट के माने, जब नमाज कंप्लीट हो जाए, जुमे के दिन कहा गया कि कंप्लीट हो जाए, तुमने जो है सलाम फेर दिया तो निकल जाओ और जो है फैल जाओ, जो रोजी है, रोजी रोटी है अल्लाह ताला की तरफ से, वो तलाश करने के लिए फैल जाओ। तो इस तरह से कंप्लीट करने की जो बात कही गई है हदीस में, उसी से वो लोग दलील लेते हैं और वही सही है। इसीलिए ठीक है, सुभानक अल्लाहु व बिहमदिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक।